12 के 12 ज्योतिर्लिंग कवर करने हैं, वो भी बिना पैसों के, जो कि हमेशा आपको दिखाते हैं अपने चैनल पर। पर मैं आ चुका हूँ, यहाँ पर चेकिंग होगी जहाँ पे फ़ोन वोन जमा हो जाएगा। ये देखिए मैं यहीं से दिखा दे रहा हूँ अंदर। तो अब मैं आपको दिखा रहा हूँ क्या कर रहा था हमारा भाई। घाट पे बना रहा मैगी। ये देखो आरती का टाइम हो गया। नमस्ते, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग, आदाब जी। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। मैं उठ चुका हूँ यार, और सुबह इतनी सुहानी है यार। कैंप में देखो मस्त सूरज, ये देखो कैंप में, और ये देखो कैंप के बाहर का नज़ारा। आज मेरा चौथा दिन है, 3 दिन से लगातार कैंप लगा रहा हूँ। 1-2 दिन और रुकूंगा। बड़ा मज़ा आ रहा है, यहाँ से जाने का मन ही नहीं कर रहा है, और ब्लॉग तो बिल्कुल बनाने का मन नहीं कर रहा है। आराम से मज़ा आ रहा है यहाँ पे घूमते। कल तो हमने गंगा भी नहाई थी, आज काशी विश्वनाथ जी के दर्शन भी करूँगा जाके नहा धोकर। बड़ा मज़ा आ रहा है। अभी आरती हुई यहाँ पर, तो अभी चलते हैं, फ्रेश व्रेश होते हैं, फिर मिलते हैं। तो यार मैं फ्रेश व्रेश होके आ चुका हूँ, एंड अब मैं जा रहा हूँ काशी विश्वनाथ के दर्शन करने, जो कि भारत में भोले बाबा के 12 ज्योतिर्लिंग हैं, उनमें से एक ज्योतिर्लिंग यहाँ बनारस में है। तो माना यहाँ ऐसा जाता है कि अगर आपने एक ज्योतिर्लिंग जो बनारस में है उसके दर्शन अगर आपने कर लिए, तो आपने पूरे 12 ज्योतिर्लिंग के दर्शन कर लिए। लेकिन अब मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि अब मेरा टारगेट यही होगा, अगला जो नेक्स्ट कंटेंट रहेगा वो मुझे 12 के 12 ज्योतिर्लिंग कवर करने हैं, वो भी बिना पैसों के, जो कि हमेशा आपको दिखाते हैं अपने चैनल पर। तो वैसे ही आपको दिखाएंगे कि 12 के 12 ज्योतिर्लिंग हम पूरे करेंगे। एंड अभी जा रहे हैं पहले ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने। तो इससे पहले मैं गंगा नहाऊंगा, और अगर आप बनारस आ रहे हो या बनारस आए हुए हो तो मेरी पूरी यूट्यूब चैनल पे जर्नी देख लीजिए बनारस की, कैसे आप फ्री रुके हैं, कहाँ। तो आप जो ठगी होती है यहाँ पे, मतलब जो ऑटो पे आप अगर लेट वगैरह, मतलब रुपए आपके ज़्यादा लग जाते हैं, तो उन सब से बच जाएंगे आप। और फ्री में कैसे ट्रैवल करेंगे, फ्री में कैसे खाएं, फ्री में कैसे रुकें, कहाँ रुकें, सारी इन्फॉर्मेशन आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। तो आप देखते हैं। अभी पहुँचते हैं गंगा घाट पे नहाने के लिए। नाव में नहाने धोने के लिए लेके भी आएंगे। सफर कैसा है ये सफर, मंजिलों की न है कोई खबर, रास्तों से मेरी गहरी यारी हो गई, जो फर्ज से भरा था बस्ता वो भी खाली हो गया। बुरा है जमाना तू चल डकर न कर अगर मगर, कैसा है ये सफर, मंजिलों की न है कोई खबर। तो यार तुम्हारा भाई नहा धो के आ चुका है, गंगा जी में नहाया था, और अभी आए हैं हम ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने, जो कि शिव जी के यहाँ पर है, काशीनाथ, शिव शंभू के यहाँ पर। तो ये देखिए काशीनाथ मंदिर बहुत ऊंचा है,
उस दिन मैं गया था लेकिन अंदर मोबाइल अलाउ नहीं है, तो वो जमा हो जाएगा, तो अंदर के तो दर्शन नहीं हो पाएंगे। बट मैंने आपको सारी अपने जो वीडियोज़ हैं सब में आपको बता रखा है कैसे फ्री आ सकते हैं, फ्री दर्शन कर सकते हैं सब कुछ। बट अलाउ नहीं है फ़ोन, तो अंदर तो दर्शन नहीं करा सकते। बट मैंने आपको बताया कि मैं आपको काशीनाथ लेके जाऊंगा, आपको ज्योतिर्लिंग के दर्शन कराऊंगा, बट अंदर अलाउ नहीं है तो कुछ भी नहीं कर सकता। और वो देखिए सामने मणिकर्णिका रहा, जिसकी वीडियो आपको मैं दिखा चुका हूँ। एंड इतनी ऊंची सीढ़ियाँ चढ़नी हैं और अंदर जाएंगे, बस फिर आपको मिलते हैं, दर्शन करके आते हैं भोले बाबा के। पर मैं आ चुका हूँ, यहाँ पर चेकिंग होगी जहाँ पे फ़ोन वोन जमा हो जाएगा। ये देखिए मैं यहीं से दिखा दे रहा हूँ अंदर। अंदर जाके फ़ोन वोन जमा हो जाएगा, बैग भी जमा हो जाएगा, तो दिखा नहीं पाऊँगा। फिर ये देखिए ये जो है वो देखिए, वो उस दिन पिलर दिखाए थे उस वीडियोस में, वही है। चलिए चलते हैं। मैं दर्शन करके आ चुका हूँ, सुबह से लाइन में लगाओ, इतनी लंबी लाइन, नंगे पैर। एक टाइम तो ऐसा लगा जूते चोरी हो गए, लौट के देखा आगे गेट पर थे, बट भोले बाबा के दर्शन हो गए, दिल खुश हो गया। तो एक ज्योतिर्लिंग जो कि मैंने देख ली है, अभी 11 और देखनी है। तो ज्योतिर्लिंग मतलब अंदर जा नहीं पाया कैमरा लेके, मैं तो अंदर गया था, वहाँ पर हमने देखा बहुत दूर दूर से लोग आए हुए हैं, इतनी बड़ी बड़ी लाइनें लगी हुई हैं। अंदर तक गया, इतना पसीना और इतनी मतलब नंगे पैरों, जो पत्थर था वो इतना गर्म था फिर भी, और लोग बहुत धक्का मार रहे थे इधर से उधर, लेकिन बाबा के दर्शन हुए। 3 से 4 घंटे लाइन में लगे रहे तब जाके, तब तक फ़ोन बंद रहा, अलग रहा, जमा रहा। बट भोले बाबा की जय यार, मन खुश हो गया दर्शन होने के बाद। ज़्यादा से ज़्यादा 10 सेकंड के दर्शन हुए, क्योंकि मेरे पास प्रसाद नहीं था, इसलिए 10 सेकंड दर्शन किए और चल दिए। अब जा रहे हैं, थोड़ा फ़ोन वोन चार्ज करेंगे, फिर मिलते हैं आपको शाम को। यार आरती का टाइम हो गया है, दिन भर मैं घाट पर बैठा रहा, तो अब मैं आपको दिखा रहा हूँ क्या कर रहा था हमारा भाई। घाट पे बना रहा मैगी, ये देखो आरती का टाइम हो गया, वहाँ चल रही आरती, यहाँ अपन की चल रही मैगी, देख रहे हो। लाइफ के फ्री में मज़े, यहाँ पर चल रही मैगी घाट पर। और अभी खा पी के चलते हैं उधर, आरती देखेंगे चल के, फिर मज़ा नहीं।